चालाक हिरन, शेर और भूल भुलैया। एक बार की बात है, एक जंगल में एक शेर रहता था। गर्मी से शेर का हाल बेहाल हो रहा था। वो भूखा प्यासा गर्मी से राहत पाने की कोशिश कर रहा था। ऐसे ही चलते चलते शेर एक तालाब के पास आता है। तालाब का पानी पीकर उसे बहुत ही सुकून मिलता है। तब शेर कहता है, चलो, तालाब का पानी पीकर मेरे कलेजे को ठंडक मिल गई। बस अब छांव मिल जाए तो थोड़ी देर आराम कर लो। पानी पीकर शेर आगे चलता है। तभी उसे एक बड़ा सा बरगद का पेड़ दिखाई देता है। पेड़ की छांव में आकर शेर को सुकून मिलता है और वो छांव में आराम करने लगता है। आराम करते करते शेर गहरी नींद में चला जाता है और वो जोर जोर से खर्राटे लेना शुरू करता है। कुछ ही देर बाद तालाब का पानी पीने एक हिरन आती है। उसे तभी खर्राटों की आवाज आती है। तब वो सोचती है, अरे ये कौन सा प्राणी है जो इतने जोर जोर से खर्राटे ले रहा है। चलो एक बार मैं भी तो देखूं उसे। ऐसा सोचकर हिरन खर्राटों की आवाज की तरफ जाने लगती है। तब वो शेर को खर्राटे लेते हुए देख लेती है। हिरन शेर पर हंसने लगती है और वो कहती है, अरे ये तो शेर है, देखो तो कैसे घोड़े बेचकर सो रहा है। जागते हुए शेर के पास तो मैं कभी नहीं जाऊंगी, पर चलो सोए हुए शेर से थोड़ी शरारत कर लूं। ऐसा सोचकर हिरन एक लकड़ी लेकर शेर को परेशान करती है, पर शेर था कि जागने का नाम नहीं लेता। हिरन को तो बड़ा मजा आ रहा था। हिरन शेर के कानों में लकड़ी डालती है, जिस वजह से शेर की नींद खुल जाती है। शेर को देखकर हिरन तो डर के मारे कांपने लगती है। शेर, मुझे माफ कर दीजिए, मैं तो बस थोड़ी शरारत कर रही थी। मेरी आखिरी भूल समझकर माफ कर दीजिए इस गरीब को। वैसे शेर, एक बात कहूँ, आपके खर्राटे ना बहुत ही अजीब थे। हिरन माफी मांगते हुए शेर का ही मजाक करती है और उस पर हंसने लगती है। हिरन को हंसता देख शेर को बड़ा गुस्सा आता है और वो गुस्से से कहता है, तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मुझ पर हंस रही है। रुक, अभी तुझे मजा चखाता हूँ। अरे बाप रे, शेर तो गुस्से में आ गया। भाग हिरन, बसंती के जैसे भाग यहाँ से। हिरन तेजी से भागने लगती है तो शेर उसके पीछे पीछे। हिरन भागते भागते एक भूल भुलैया तक पहुंच जाती है। हिरन पीछे मुड़कर देखती है तो शेर भी उसके पीछे आते हुए नजर आता है। अरे ये शेर तो मेरा पीछा ही नहीं छोड़ रहा है। लगता है खुद को बचाने के लिए इस भूल भुलैया का सहारा लेना ही पड़ेगा। ऐसा सोचकर हिरन उस भूल भुलैया के अंदर चली जाती है। अंदर जाते वक्त हिरन चालाकी से सारे रास्ते याद रखती है और एक जगह पर जाकर छुप जाती है। शेर हिरन को भूल भुलैया में जाते देख लेता है। शेर भी हिरन के पीछे उस भूल भुलैया के अंदर चला जाता है और हिरन को ढूंढने लगता है। देखो हिरन, अब तुम मुझसे नहीं बच सकती। मुझे पता है कि तुम यहीं पर हो। अगर मैंने तुम्हें ढूंढ लिया तो तुम्हारी खैर नहीं, इसलिए कह रहा हूँ चुपचाप बाहर आ जा। शेर की बातें हिरन सुन लेती है, पर वो बाहर निकलने का नाम नहीं लेती। शेर भूल भुलैया में हिरन को ढूंढने लगता है, पर हर बार उसके हाथ कुछ नहीं लगता। शेर ही उस भूल भुलैया में गुम होता जा रहा था। तब शेर मन ही मन सोचता है, मैं अगर हिरन को ढूंढने जाऊं तो इस भूल भुलैया में खुद फंस जाऊंगा और बाहर नहीं निकल पाऊंगा। इसलिए एक जगह पर रुक जाता हूँ। हिरन यहाँ जरूर आएगी, तब मैं उसे कच्चा चबा जाऊंगा। ऐसा सोचकर शेर बीच में ही रुक कर बैठ जाता है। हिरन को शेर की कोई आवाज नहीं सुनाई देती। तब उसे लगता है कि शायद शेर चला गया होगा। तब हिरन रास्ते को याद करते हुए बाहर निकलती है, पर तभी उसे रास्ते पर शेर बैठा दिखाई देता है। बाप रे, ये शेर तो यही है। चुपके से भाग जा यहाँ से। हिरन चुपके से पीछे मुड़ती है और वो भागने लगती है। भागते भागते वो भूल भुलैया के पीछे के रास्ते पर आ जाती है, पर वो रास्ता सीधे नदी में जा मिलता था। हिरन जैसे तैसे खुद को नदी में गिरने से बचा लेती है। बाप रे, इस शेर के चक्कर में तो मैं नदी में गिरने वाली थी।
हिरन, अब तो कुछ दिमाग चला, नहीं तो कुछ खैर नहीं तेरी। हिरन सोचने लगती है। तभी उसके चालाक दिमाग में एक आइडिया आता है। वो शेर के पास वापस जाती है और वो उसे उकसाने लगती है। तब शेर को बहुत ही गुस्सा आता है और वो कहता है, रुक जा हिरन, अब तो तुझे कच्चा चबा ही जाऊंगा, कहाँ भागोगी? हिरन भागने लगती है और शेर उसके पीछे भागता है। हिरन को पता था कि वो शेर को कैसे उस नदी के तरफ लाएगी। हिरन बाहर का रास्ता आते ही रास्ते से हट जाती है और तेजी से आने वाला शेर सीधे नदी के पानी में गिर जाता है। शेर नदी के बहाव में बहकर वहां से दूर चला जाता है और इस तरह से हिरन आखिरकार बच जाती है। चलो, आखिरकार इस शेर से छुटकारा तो मिल गया। इस शेर ने तो मेरे नाक में दम कर दिया था। हिरन खुशी से भूल भुलैया घूमती है और बाहर निकलकर जंगल चली जाती है। नीति: चालाकी से किसी भी मुसीबत को हम टाल सकते हैं।